क्या आप जानते हैं दुनिया में सबसे ज्यादा अर्थक्वेक्स किस देश में आता है? वो देश है जापान। जी हाँ, जापान पैसिफिक रिंग ऑफ फायर पर लोकेटेड है, जहाँ 75% मतलब 75% एक्टिव वोल्केनोज मौजूद हैं। हर साल यहाँ 1000 से ज्यादा नोटिसेबल अर्थक्वेक्स रिकॉर्ड होते हैं। जहाँ हम एक अर्थक्वेक में डर जाते हैं दोस्तों, सब लोग डरते हैं, वहीं जापान में 1000 से भी ज्यादा अर्थक्वेक्स रिकॉर्ड होते हैं हर साल। इसलिए जापान की बिल्डिंग्स स्पेशली शॉक अब्जॉर्बिंग टेक्नोलॉजी से बनाई जाती है। नेचर से लड़ने का नहीं, समझकर जीने का एग्जाम्पल है जापान दोस्तों। इसी प्रकार के अमेजिंग वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों।